गाइज, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने मोबाइल में बढ़िया से बढ़िया वॉलपेपर और रिंगटोन गेम कैसे डाउनलोड करें। चलो आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चलो आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आप सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाए। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ सर्च बार में लिखे ZG, आपके सामने कुछ ऐसा आएगा। सबसे पहले ऐप पर क्लिक करें और इंस्टॉल करें। मेरी इंस्टॉल की हुई है, मैं आपको वहीं से बताता हूँ। होने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा आएगा। ये इधर वॉलपेपर आप देख सकते हैं, ये बढ़िया से बढ़िया वॉलपेपर आ गए हैं। मैं इस पर क्लिक करते हैं और बाद में सेट पर और सेट वॉलपेपर देख सकते हैं। हमारी ये वॉलपेपर सेट हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। और बाद में ये 3 डॉट पर क्लिक किया, बाद में ये रिंगटोन पर क्लिक किया। रिंगटोन इनमें से आप कोई भी देख लेना और 3 डॉट पर क्लिक करने के बाद गेम्स पर ये देख सकते हैं बहुत सारे गेम आ गए हैं। हम कैंडी क्रश पर क्लिक करते हैं और यहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। चलो आज के वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं।